का आपके अपने यूट्यूब चैनल ईट एंड ट्रीट में। आज मैं आपको बताने वाली हूँ जिंजर लेमन तुलसी पील, जो छोटे बच्चे भी यूज कर सकते हैं और बड़े भी यूज कर सकते हैं फॉर कफ रेमेडी। तो चलो दोस्तों रेमेडी स्टार्ट करते हैं। उसके लिए हमें लगेगा शुगर, हनी, हल्दी, तुलसी के पत्ते। यहाँ पे मैंने जिंजर ड्राई वाला पाउडर यूज किया है, आपके घर में अवेलेबल नहीं है तो आप जिंजर का जूस भी निकाल सकते हैं, और लेमन नींबू लिया है। सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई ले ली है, उसमें एक स्टैंड रख दिया है। अब मैं उसको डीप करने तक पानी ऐड कर देती हूँ। गैस चला लेना है, गैस की फ्लेम जो है वो मीडियम रखना है। सबसे पहले एक कटोरी मैं यहाँ पे रख रही हूँ। आपके घर में अगर ग्लास की कटोरी नहीं है तो आप स्टील का भी बर्तन यूज कर सकते हैं। उसमें अपने को 5 चम्मच शुगर ऐड करना है। में 1 चम्मच या उससे थोड़ी सी कम हल्दी ऐड करनी है। देन एक बड़े चम्मच से मैंने यहाँ पे जिंजर का पाउडर यूज कर रही हूँ। लेमन जूस, तुलसी के पत्ते जो है उनको वॉश कर लीजिए, उसको बारीक करना है। मैं तुलसी के पत्ते भी इसमें ऐड कर रही हूँ। शुगर हल्की हल्की सी मेल्ट होने लगी है। अभी गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। मैंने यहाँ पे एक बर्तन ले लिया है, गैस की फ्लेम ऑन करती हूँ। अब उसमें तीन बड़े चम्मच मैंने हनी ऐड किया है। आप कोई भी ब्रांड का हनी यूज कर सकते हैं। देख लीजिए हल्का सा उबाल आने लगा है। अब इसमें अपना जो भी सॉल्यूशन बनाया था वो ऐड करती हूँ मैं। शुगर अच्छी तरह मेल्ट हो रही है। आप देख सकते हैं शुगर अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। यहाँ पे मैंने एक फॉइल पेपर ले लिया है, मेरे पास पड़ा हुआ था। आप इसकी जगह पे बटर पेपर भी यूज कर सकते हैं। अब मैं उसमें जो पीसी हुई शुगर है वो थोड़ी हल्की हल्की सी डाल रही हूँ। इस तरह से वन बाय वन आप कैंडी बना सकते हैं। इसके ऊपर हल्की हल्की सी शुगर स्प्रेड कर देनी है, जो पाउडर शुगर की वो। और इसको ड्राई करने के लिए रूम टेम्परेचर पे ही रखना है।
देखो अपने पील्स जो है वो सूख चुकी है, इसको हल्के हल्के हाथों से निकाल लीजिए और एक बॉटल में आप स्टोर करके इसको रख सकते हैं। अगर आपको मेरी रेमेडी पसंद आई प्लीज़ मुझे लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। को हल्का हल्का सा जो शुगर थी उसको ऐड करना है और इसको ऐसे हल्का हल्का सा चलाना है और पैक करके रख देना है।